किसी एलईडी में किसी बॉक्स पर चलाकर आगे पहुंचा सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं सभी के पास यह सुविधा उपलब्ध हो। यूट्यूब से डाउनलोड करके औरों तक भी पहुंचा सकते हैं। जीवात्मा के कल्याण का जो ये रास्ता है, जो वास्तव में सार्थक है, परम पिता के द्वारा सौंपा गया है। जिस प्रकार से 4 व्यक्ति एक बाग के अंदर घुस गए और वहाँ पर आम तोड़कर खाने लगे, वहीं पर एक व्यक्ति आया और बाग के मालिक के पास आकर बोला, मुझे एक आम खाना है, क्या आप खिला सकते हैं, मेरा मन कर रहा है। बाग का मालिक कहता है कि आपने आम को मांगा है, मैं आपसे खुश हूँ, आप यहीं बैठिए, मैं आपके लिए आम लेकर आता हूँ। वो आम एक की जगह 2 लाता है, उनको धोता है, कपड़े से साफ करता है और उस व्यक्ति को खिलाता है। पूछता है कैसा आम लग रहा है, तो व्यक्ति कहता है बहुत स्वादिष्ट है, बहुत अच्छा है। वहीं पर 4 व्यक्ति जो उस आम को चुराने के लिए घुसे थे, वो चीखने लगते हैं, तड़पने लगते हैं। वो आवाज़ सुनकर बाग का मालिक और वह व्यक्ति दोनों उसके पास जाते हैं, देखते हैं पड़े हुए ज़मीन पर तड़प रहे हैं। तो व्यक्ति कहता है ये क्यों तड़प रहे हैं? तो बाग का मालिक कहता है कि इसमें मैंने कीड़ों की दवा छिड़क रखी थी, जो इन्होंने चुरा कर खाया वो नुकसान दे रही है। तो आज यही अवस्था है। बाग के मालिक से लिया हुआ जो वास्तव में मालिक है, अगर वो कोई चीज़ देता है वो फायदेमंद होती है, और जिसको किसी से प्राप्त नहीं किया जा सकता, अर्थात उसके स्वयं के मालिक से, उस चीज़ के दाता से, तो फिर वो नुकसान का ही कारण बनती है। आज भी यही सब कुछ हो रहा है। ये मालिक का संदेश है जो वास्तव में उन्हीं को प्राप्त हो रहा है जिन पर परमपिता की असीम रहमत है। मालिक के द्वारा दी हुई कोई भी वस्तु नुकसान का कारण नहीं है, ये जीवात्मा के उद्धार के लिए है। यदि समझ आ जाती है तो वास्तव में वो जो संकट, वो जो दुख है दिखाई नहीं दे रहे, उनसे जाने अनजाने बचकर हम अनंत सुखों को प्राप्त हो सकते हैं। परमपिता का ये पैगाम आगे को कोई आशा नहीं है आप सभी तक पहुँचे ना पहुँचे, क्योंकि फेसबुक पर पहले कई चैनल बंद हो चुके हैं, ब्लॉक कर दिए गए हैं। तो क्या ये परमपिता के संदेश कोई आपत्तिजनक है? लेकिन आपत्तिजनक है उसके लिए जहाँ पर झूठ का कब्जा है, जिसको झूठ ने पकड़ रखा है, जिसका झूठ नाश करना चाहता है, विनाश करना चाहता है, जिसको दुख ही दुख देना चाहता है। ये उस झूठ के दुखों की सोच को बदलने वाले हैं, उस सोच का नाश करने वाले हैं, इसलिए उसके लिए ये गलत है, ये आपत्तिजनक शब्द है, ये संदेश उसके लिए आपत्तिजनक है जिस पर इस झूठ ने अपनी पकड़ मजबूत कर रखी है। झूठ नहीं चाहता
कि ये बार बार दुखों को प्राप्त हो। शैतान नहीं चाहता कि इसको सुख मिले, क्योंकि वो दुख देकर अपनी सुखी ढूंढता है, अपनी खुशी ढूंढता है। इसलिए परमपिता के इस संदेशों को पहले कई बार ब्लॉक कर दिया गया है। आगे कोई इसकी गारंटी नहीं कि कब ये शैतान फेसबुक पर कार्य करने वालों पर अपना असर कर दे, कब उनको अपनी गिरफ्त में लेकर उनसे इस चैनल को ब्लॉक करा दे। अगर परमपिता का सहारा जो भी लेगा वो वास्तव में भवसागर से पार हो जाएगा। वो इस झूठ से अपने आप को बचा लेगा, बार बार जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त करा लेगा, अपने आप को दुख संकटों पीड़ाओं से बचा लेगा। जिसने झूठ का साथ दिया उसके विषय में कुछ कहना यहाँ से महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन सुख का रास्ता दिखाना अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये रास्ता जीवात्मा के कल्याण का परमपिता का दिया हुआ है। यहाँ पर पहले भी कई बार बात आई है, किसी धर्म शास्त्र का कोई भी जिक्र नहीं है, कोई लाइन नहीं है, कोई शब्द नहीं है, किसी की आवश्यकता नहीं है। सत्य अपने आप में मजबूत होता है, सक्षम होता है, किसी सहारे की आवश्यकता नहीं होती। परमपिता के इस पैगाम को जो भी कोई सुनेगा वो अपने आप को तमाम संकटों से, व्याधाओं से मुक्त कर लेगा। जो आने वाले संकट हैं, विनाश हैं, ये ना सोचें कि एक कमरे को छोड़ने के बाद हमें दूसरे कमरे में नहीं जाना, दूसरे कमरे में जाना है, और तब तक जाना है जब तक अपना कमरा नहीं बनता। किराएदार तो है इस शरीर के अंदर, अपना नहीं बनाया, अपना स्थान पता नहीं है, जिसको कहा है परम धाम। जब तक ये पता नहीं तब तक ये कमरे बदलने पड़ेंगे। और ये सोचें कमरे में हम बैठकर सेफ हैं तो नहीं। कभी भी मकान मालिक कह सकता है गेट आउट, बाहर जाइए, अपना स्थान नहीं है, कहाँ जाएंगे, धक्के ही खाएंगे। अपने मूल की तलाश कीजिए। ये शरीर पंच भौतिक तत्वों का बना हुआ है, ये धीरे धीरे अपने मूल की ओर को जा रहा है, लेकिन हम चेतन होते हुए जड़ बने बैठे हैं। इसीलिए कहा है इंसान इस नश्वर मुर्दा शरीर में रहकर अपने आप को मुर्दा समझ रहा है। ये जीवन की यात्रा इस शरीर में रहकर हम समझते हैं 50 वर्ष 100 वर्ष, नहीं, ये तो युगों युगों की यात्रा चली आ रही है और चलती रहेगी जब तक अपने मूल को नहीं समझेंगे, अपने मूल को प्राप्त नहीं करेंगे। इस शरीर में रहकर ही अपने मूल में ट्रांसफर नहीं होंगे, तब तक ये यात्रा चलती रहेगी। कोई साधन नहीं है, कोई उपाय नहीं है, कोई साधनाएं नहीं है,
कोई रोजे नवाजे भक्ति नहीं है। परमपिता को धारण करना एकमात्र यही उपाय है। और आगे जिस प्रकार से भी परमपिता का आदेश होगा आप सभी तक पहुंचता रहेगा। यहाँ पर अब पोस्टें जो लिखित में थी वो परमपिता के आदेश अनुसार बहुत ना के बराबर कर दी गई है, क्योंकि जितनी भी पोस्टें पहले पोस्ट की जा चुकी हैं वो सब उनमें समझ भी नहीं पाते। जब तक चेतन नहीं होते तब तक समझ नहीं आती। एक एक शब्द परमपिता का दिया हुआ इस जीवन में दौलत का जो एक रूप होता है उससे भी बढ़कर है। परमपिता के इस पैगाम को आप आगे से आगे बढ़ाते रहिए, यही आपसे निवेदन है। और यही करके आप परमपिता के प्रेम को, आनंद को प्राप्त कर परमपिता को धारण करने में सक्षम हो जाएंगे। परमपिता की प्राप्ति आपको होगी।